अभी ये क्या तोड़ा जा रहा है? ये हमारी मस्जिद तोड़ी जा रही है। मस्जिद तोड़ी जा रही है। तो ये मस्जिद जो है अतिक्रमण वाले जमीन पे था कि आपके अपने जमीन पे था? हमारी जमीन पे है। आपके अपनी जमीन पे है, तो फिर क्यों तोड़ी जा रही है? सर जबरदस्ती है। ठीक है सर, तोड़ना पड़ेगा, लेकिन सर तो तोड़ने के लिए कोई जो है कानून नियम तो होता है सर, अदालत तो होती है, कोर्ट का फैसला तो होता है। आखिर तो कोर्ट का सर कोई नोटिस नहीं है, न सिविल कोर्ट का कोई नोटिस है, ना कोई हाई कोर्ट का कोई नोटिस है, कोई नोटिस नहीं। उत्तर प्रदेश का जो बुलडोजर है वो किसी कोर्ट का नोटिस नहीं मान रहा। नहीं मान